क्या आपको नींद में दांत पीसने की आदत है? शायद ये सिर्फ स्ट्रेस का संकेत नहीं है। इसे कहते हैं ब्रक्सिज्म और इसके कारण सिर्फ स्ट्रेस नहीं होते। कुछ लोगों में मिसअलाइंड टीथ या स्लीप डिसऑर्डर्स इसे ट्रिगर कर सकते हैं। कंटिन्यूअस ग्राइंडिंग से टीथ डैमेज हो सकता है, जॉ पेन और हेडेक भी डेवलप हो सकता है। अर्ली डिटेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है और डेंटिस्ट के पास कंसल्ट करना सही सॉल्यूशन है। डेली स्ट्रेस मैनेजमेंट, मेडिटेशन और माउथ गार्ड हेल्प कर सकते हैं। सोचते रहो, लेकिन एक्शन लो। नींद में भी बॉडी अपनी प्रॉब्लम्स बताती है।